क्या आपको नेचर की पावर पता है? अगर नहीं तो उसे 30 सेकंड दे दो, सब बता दूंगा। सबसे पहले अगर आप एक सितारे को 20 से अलग करते हैं तो वो रीजनरेट होकर दो अलग अलग सितारे पैदा कर देगा। इसे कहते हैं नेचर की जबरदस्त पावर। इसके बाद आपने कभी ना कभी तो बतख को देखा ही होगा और आपको ऐसा लगता है कि बतख क्वैक क्वैक करती है, मगर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बतख कभी इसलिए में क्वैक नहीं करती। वो क्या बोलती है वो आज तक किसी को नहीं पता, और ये एक नेचर की इंटरेस्टिंग मिस्ट्री बन गई है जिसको साइंटिस्ट अभी तक समझ नहीं सके और आगे भी ये अनसॉल्व ही रहेगी।